सर ये बताइए, आपने हमारी वीडियो देखी थी तो आपने कहाँ देखी थी, पंजाब देखी थी या बाहर देखी थी? मैंने यूट्यूब से वीडियो देखी, एक बार नहीं देखी, मैं 1000 बार देखी है। जी जी। फिर मैं आपके पास आया हूँ, मुझे अच्छा लगा, मैं आपका फैन बन गया। जी जी। अब काम किया आपने और फैन बन गया। जी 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 जी। तो आपको काफी अच्छा लगा? बहुत। अच्छा, आप नीचे बैठ नहीं पा रहे थे? मैं कभी बैठ आप बैठ रहे उठ रहे? मेरे को बैठना मुश्किल था, और 2-3 साल से। हाँ, और ये शोल्डर और ये सब पेन था आपके? हाँ जी, हाँ जी। हाँ, और आप बिल्कुल ठीक, वो कह रहे मैं बहुत आराम है आपको। अच्छा सर ये बताइए, यहाँ से आप ट्रीटमेंट लेके वैसे कहाँ रहते हैं? देखो जी, मैं मोगा पंजाब में रहता हूँ। अच्छा अच्छा। मैंने थोड़ा सा लुधियाना में लिया था, एक आधा दिन का थोड़ा सा उसने दिया, मेरे को पसंद नहीं आया, मैंने दूसरी बार गया ही नहीं। अच्छा गए? और वो भी मेरा बेटा लेकर गया था, फैन तो मैं आपका ही था। जी जी जी। मैं आपके पास ही आना चाहता था, वो कहते हैं मोगा के 60 किलोमीटर है, नजदीक है, तो पापा चले तो जाओ। सर अकेले क्यों आगे, बेटे को लेके आते साथ में? मैं अकेला आ गया, मैं कहा चलो डॉक्टर से दोस्ती कर लेंगे, डॉक्टर ने मेरे को अच्छा कर देंगे। अच्छा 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 अच्छा। मेरे को चिंता नहीं, भगवान मेरे साथ था। अच्छा अच्छा। मैंने कहा कोई बात है, अकेला इसलिए मैं। ठीक ठीक ठीक। और सर ये बताइए, यहाँ से आप कहाँ बता रहे कि मैं बाहर जाऊँगा? मैं थाईलैंड में अभी जाना, मैं 8 तारीख को। अच्छा, थाईलैंड जाएंगे? तो आप बेचिंता होके आप पूरी एक्सरसाइज करें, जाए, बिल्कुल दिमाग में कोई भी बीमारी को न डालें कि मेरे अंदर ये बीमारी थी। ठीक है। ठीक है। और आप कूदें, भागें, दौड़ें, कुछ भी करें, कोई रोक टोक नहीं है। उठें, बैठें, प्रैक्टिस करें, वज्रासन में बैठें, आपको कोई रोक टोक नहीं है। आप ऐसे खुश रहें और कहने में ठीक रहें। अच्छा ये बताइए सर, कोई डर वाला ट्रीटमेंट तो नहीं है? नहीं, आगे समझ में? मुझे अच्छा लगा। हाँ हाँ। और दूसरी चीज ये कि आपके यहाँ के अच्छा लगा? मुझे यहाँ पे भी आके अच्छा लगा, आपसे बात की और मैंने अच्छा लगा। आपसे जो लोगों ने ट्रीटमेंट करवाया, दूसरे लोगों ने, मैंने देखा, इसलिए फिर मैंने भी करवाया। जी ठीक, बहुत अच्छा सर। आप मैं वज्रासन पे बैठ ही नहीं सकता था, अब मैं शायद बैठ कर दिखा सकता हूँ। हाँ हाँ। और आप नीचे बैठ कर दिखा, नीचे कहाँ बैठ पाते थे आप? अच्छा, नीचे क्यों नहीं बैठ पाते? डॉक्टर ने मैंने कर दिया क्या? नहीं, मेरे को बैठा नहीं जाता था। अब बैठ कर दिखा नीचे। अब तो दंड बैठ कर लगा रहे हैं आप, ठीक है। और ऐसे ऐसे पीट कर दिखाना। अब शोल्डर कैसे हैं आपके? बिल्कुल फर्स्ट क्लास, बहुत अच्छे। ठीक है, आप खुश हैं। और देखिए एक चीज और मैं बताऊं इसे वीडियो के माध्यम से, ये पेट भी मैं ही कम करूंगा, कल से सॉफ्ट होगा है। देखो ये थैंक यू डॉक्टर साहब, सॉफ्ट हो गया आपका। हाँ, आप किसी आओ अकेले बताना, बेटे को लेकर आना साथ में। अगर बेटे को टाइम हो, जब नहीं होता आप अपने आप आ जाना, ठीक है। ठीक है। और एक चीज बताइए, कोई हमने आपसे कोई सिखाया हो या झूठ बुलवाया हो, ऐसा कुछ है तो नहीं है? नहीं डॉक्टर साहब, नहीं, डॉक्टर अच्छे लगे मुझे। जो भी आपके हैं सामने आपको है। ठीक है, आप ऐसे खुश रहे, हंसते रहे, ठीक है।